नमस्कार। अगर आप गोंडा और बहराइच से ट्रैवल करते हैं गाड़ी से, ट्रेन से, तो आपके लिए खबर हो सकती है, क्योंकि 23 अप्रैल से लेकर 16 मई तक ट्रेनें बंद रहने वाली हैं। अगर आप बहराइच से निवासी हैं या गोंडा के निवासी हैं और ट्रेन से अप डाउन करते हैं तो ये खबर आपके लिए है। और आप पर्सनल साधन से या बस का भी उपयोग कर सकते हैं। धन्यवाद।